I'll sit? Yeah. Okay. This dashing young actor's transformation has been absolutely amazing. This guy is Bollywood's newest heartthrob, who's also on the cover of this month's Health and Nutrition. Please put your hands together for the hot, the sexy, and the super fit. ये मैंने इनको लिख के दिया था बाय द वे एक एक वर्ड सही किया नसीबा बिल्कुल परफेक्ट अरे इट्स सरियल आई मीन आई एम रियली हैप्पी व्हाट इज हैपनिंग राइट नाउ एंड मतलब मैं खुद नहीं देख पा रहा हूँ अपने आप को यू नो I've always seen a lot of actors, biggest of superstars, on the cover of magazines, and specifically fitness magazine ke cover pe aana is a big deal, and it's a big deal for me also. So, matlab I mean, thanks to Magna Group, thanks to Narira sir, everyone, sabka, matlab I'm really happy with and the kind of cover that we have right now. It's amazing. It feels amazing. Well, was it your dream? To be on the cover of course. And what was your reaction when you got to know it's coming true? I mean, the way we launched it also right now, it's so cool. And the timing. I mean, jis tarike se ye ek instrumental song bachta hai, aur ye cover, the grand feeling jo ek aati hai na, wo bachpan se aise hi socha tha ki kuch grand feeling aati hai yaar jab cover launch karte hain. And it's actually true, and I mean I've always been wanting to be on the cover of a magazine, health and nutrition mein, matlab ke cover mein aana, it's a big deal for me, and I'm really happy. Okay, you are too much into fitness, that's why you're on the cover. Are you a foodie? I am a foodie. Yeah. So then how do you maintain those six packs? Arre, I am a foodie and I'm a vegetarian, so that's the problem with me. I mean in terms of. ये मेरे ट्रेनर का कहना है उनका कहना है कि वो बिगेस्ट टास्क हो जाता है व्हेन यू आर अ वेजिटेरियन एंड बट इट टेक्स टाइम इट टेक्स अ वाइल बिकॉज द प्रोटीन इनटेक इज द टफेस्ट थिंग टू फाइंड इन वेजिटेरियन फूड दैट्स व्हाट दे से बट फॉर मी इट वाज टफ बट आई थिंक वी मैनेज्ड इट क्वाइट वेल एंड And my trainers, Prashant Savant, Rohan Savant, they are the best in the business. So, they did an amazing job. Maine apni body aise de di thi ye log. Aapko jo karna hai karo. And I mean, it looks wonderful. I'm really happy. Alright, thank you so much, Kartik. And now, I'd like to throw the floor open to the media. Can you raise your hand? Yes. Yes, sir. Sorry, yes, sir. Earlier, the actors and the stars were not very... gymming and physique and nutrition and health. Yeah. So what is it that now that it's suddenly becoming a craze among the actors and stars? I think for me personally, I believe in doing it for a film, for a role. And this was one film in Sonu Ke Titu Ki Sweetie that we required this look for a song in the movie. And that too for a very specific period of time. तो वो एक मोटिवेशन होता है एक एक्टर के लिए ऑल्सो द काइंड ऑफ रोल्स दैट वी गेट टुडे अ लॉट ऑफ देम रिक्वायर अ सर्टेन काइंड ऑफ फिजिक बी इट द लीन फिजिक और बी इट अ बल्कियर बॉडी यू नो तो वो एक चीज़ है जो एक एक्टर्स में दीज डेज एवरीबडी दे वॉन्ट टू ट्रांसफॉर्म दे वॉन्ट टू चेंज देयर फिजिकैलिटी अकॉर्डिंग टू द रोल सो फॉर मी इट्स द रोल बिकॉज ऑफ विच आई वुड लव टू ट्रांसफॉर्म Now is for learning martial arts of various forms. Yeah, yeah. So would you be doing something that? I used to train in MMA. I've trained a lot actually in MMA.
मैं जुहू बीच पे इनफैक्ट जाता था बाद में. मैं पहले अपने शहर में सीखता था एमएमए विद माय ट्रेनर्स, बट जब बॉम्बे आया सो आई यूज्ड टू वो थोड़ा सा राउडी करते हैं ना वो अपने आप में समोसॉल्ट मारना और बैक फ्लिप मारना बीच पे जू बीच पे, तो मैं वो सब करता था. एंड बट आई हैड टू स्टॉप बिकॉज आई गॉट इंजर्ड वाइल डूइंग ऑल दोस थिंग्स. मेरी शोल्डर इंजरी एक हो गई थी. बट आई लव डूइंग किकबॉक्सिंग यार, आई लव किकबॉक्सिंग एंड आई लव एमएमए मार्शल आर्ट्स मिक्स मार्शल आर्ट्स. तो कभी फिल्म होगी तो उसमें मैं आई रियली डू समथिंग लाइक एन एक्शन कॉमेडी मे बी. सो यार Hi. Perfect to call you handsome and dashing. So just wanted to know about your favorite style statement. So what was the question again? Sorry. Favorite style statement. See, I've always been someone who doesn't like dressing too much. आई डोंट लाइक इट कि ये भी पहन लिया वो भी पहन लिया और हाँ ये मैं इतना सारा पहन के आ गया. आई बिलीव इन सिंप्लिसिटी, आई बिलीव इन वेयरिंग समथिंग यू आर कम्फर्टेबल इन. सो वो चीज़ आई थिंक इट गिव्स यू अ लॉट ऑफ कॉन्फिडेंस व्हेन यू वेयर समथिंग विच यू आर इन योर ओन कम्फर्ट. तो वो मेरा स्टाइल स्टेटमेंट है, टू वेयर समथिंग विच इज़ कम्फर्टेबल एंड बी कॉन्फिडेंट इन वॉट यू आर वेयरिंग. नो आई एम नॉट एट ऑल. मैं महंगे से महंगा ब्रांड भी पहनना चाहूँगा और मैं सस्ते से सस्ता बिना ब्रांड की चीज़ भी पहनना चाहूँगा, बस वो अच्छी लगनी चाहिए. हाँ यस जी सर. हाँ जी सर, उनके साथ काम करने का मौका मेरे को मिल रहा था वो बहुत बड़ी बात थी. जस्ट पंचनामा वन के बाद ही मौका मिल रहा था एंड आई एम रियली रियली लक्की कि मेरे स्टार्टिंग में मेरे को एक लेजेंडरी डायरेक्टर सुभाष जी, उनके साथ काम करने का सीखने का मौका मिला. लव सर के साथ ये चीज़ है कि हम दोनों ने एक फिल्म स्टार्ट की, पंचनामा वन हम दोनों की फर्स्ट फिल्म थी. बट ही समवन हु नोज अ लॉट अबाउट फिल्म मेकिंग, राइटिंग, यू आस्क एक्टिंग, यू आस्क हिम अबाउट एनी थिंग, ही नोज वट ही इज़ डूइंग. तो एक्चुअली 25 तो बहुत बोल दिया, बड़ा हो गया, शॉर्ट फिल्म से भी बड़ा हो जाएगा. वो 7 मिनट था लेकिन या उसमें प्रिपरेशन बहुत लगी थी. आई थिंक इट्स वन ऑफ द लॉन्गेस्ट मोनोलॉग और डायलॉग इन द इंडस्ट्री राइट नाउ एंड आई एम रियली हैप्पी कि वो चीज़ मेरे को मिली करने के लिए स्टार्टिंग ऑफ माई करियर ओनली. एंड इनफैक्ट उसका एक ये चीज़ थी कि मैंने जब स्क्रिप्ट पढ़ी थी तो मैं बहुत खुश हुआ था कि ओ आई हैव दिस मोनोलॉग एंड आई विल परफॉर्म एंड आई विल डू दिस एज एन एक्टर. आई वाज रियली हैप्पी व्हेन आई डिड दैट एंड व्हाइल डबिंग आई सॉ द होल थिंग एंड आई वाज लाइक कि अरे यार मेरे को कोई अगेंस्ट तो नहीं हो जाएगा मेरे में, क्या कर दिया ये. एंड आई रियली गॉट स्केयर्ड एंड आई टोल्ड अफसर कि सर ये आई हैड, तब मेरे को मूवी नहीं दिखाई थी, सिर्फ उतना पोर्शन दिखाया था. सो आई वाज लाइक कि ये सर प्लीज़ ये हटा दो मूवी से. So I told him that during my first monologue, Panchnama 1. And he told me, तू पागल हो गया, तू पूरी पिक्चर देख फिर समझ आएगा कि क्या एग्जैक्टली क्या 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 चीज़ें होंगी. एंड इट्स समथिंग विच इज़ मेड माई इमेज. आई मीन यू नो मोनोलॉग मतलब मेरे साथ ही अटैच होता है. आई एम रियली हैप्पी कि वो हटा नहीं. आई एम मतलब आई कैन एक्सप्रेस हाउ हैप्पी आई एम. As I told you earlier, matlab it's huge. Whatever is happening, the kind of response, be it the box office numbers or the critical acclaim or the there are people who are telling me that saat baar dekhiye picture, chhe baar dekhiye, tum hi bol rahe the, saat baar dekhiye. So matlab aise reaction kab aaye hain ek film ke saath, you know, wo kafi time baad aisa ho raha hai. And being a part of such a film is great. And I have myself seen people clapping and whistling in theaters. So which is a big thing for an actor to see that. Ki jab aapka scene ho raha hai aur log clap kar rahe hai. So I'm really happy with the kind of success that Sonu ke T2 ki sweetie se. Maine zyada film mein sign kar li. Ya kar. Sonu ke baad. Sonu ke baad.
सोनू के बाद एक्चुअली अनाउंसमेंट आएंगे. अभी मैं सक्सेस इन्जॉय कर रहा हूँ. और हाँ मतलब लेकिन कुछ अनाउंसमेंट्स आएंगे जो जल्दी आने वाले हैं. अजय देवगन साइंड यू फॉर अ फिल्म. अरे तेरी सर अभी मैगजीन पढ़ते पढ़ते बात करेंगे. अरे यस राहुल ये वाला यस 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 amazing yaar. I mean he wants to know if you're having an affair with her. Sir sare undercurrent translate kar denge ye tum log jo nahi pooch paoge na. No sir, no affair. There's no affair. Is that what you wanted to ask? That's what you wanted to ask na. I think how the relationship was in the first movie and now how it is, how it's changed. Have you friends? It's a very friendly relationship that we have. And I mean उसमें मतलब बहुत time भी हो गया है. काफ़ी time से साथ में फिल्में भी कर रहे हैं. So I'm it's always a great thing to perform with an actor who's good. मतलब आपके को एक्टर जब अच्छे परफॉर्मेंस दे रहे होते हैं तो आपको भी और परफॉर्म करने का मन करता है. तो इन टर्म्स ऑफ अरे वो उनके क्वेश्चन में आ गया ना वो ऐसा कुछ. ऑफ स्क्रीन भी अच्छी फ्रेंड है. और अरे मतलब वो लव सर है. अरे किसके साथ अकेले लव सर है. 4 AM फ्रेंड. इनफैक्ट हम लोग का टाइटल अनाउंसमेंट वीडियो हुआ था सोनू के टिटू की स्वीटी का. उसमें ये स्पेसिफिकली बताया गया था कि सर हमारी फिल्म में हीरो हीरोइन तो छोड़ दो, मतलब हमारी पूरी टीम सेम है. मुझे पता है कि ऊपर लाइट वाले जो हमारे साथ काम कर रहे हैं उनके नाम क्या है. वो पहली फिल्म से हमारे साथ है और तब से वो ऊपर से देख रहे हैं, हाँ परफॉर्म ठीक कर रहा है. तो यू नो वो सब चीज़ें वो टाइटल अनाउंसमेंट वीडियो में इसीलिए बोली गई थी. तो इट्स अ ग्रेट फीलिंग यार. सबके साथ वही रिलेशन है. ऑफ स्क्रीन ऑन स्क्रीन सब दोस्त हैं अच्छे और वैसे रहेंगे. यस पता है आपके पीछे ना वो बार बार ऐसे करती है और या वो हर बार मैम हर बार हाथ उठाती है और आप पूछ लेते हो. लेकिन एक उनसे लेता हूँ फिर. हाँ एक जी जी ओ नहीं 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 रियल लाइफ में बिल्कुल ऐसा नहीं है. रियल लाइफ में दोज कैरेक्टर्स वर लाइक दैट. दोज कैरेक्टर्स मतलब इफ यू सी रज्जो या गोगो उनको तो वो तो प्यार करते थे, बेनते आप मोहब्बत करते थे यू नो नेहा से या फिर चीकू से. बट प्रॉब्लम वहाँ पे निकली कि वो लोग कुछ नेगेटिव कर रहे थे. तो बिकॉज वो नेगेटिव कर रहे थे कुछ चीज़ें और रिलेशनशिप खराब हो रही थी, सो इसलिए उसका फ्रस्ट्रेशन जो बोले दोनों कैरेक्टर्स वो निकल के आया. अदरवाइज दे आर इनफैक्ट मेरे को जो फीमेल फैन फॉलोइंग है वो पंचनामा से इतनी मिली है. मतलब इट्स अनदर लेवल जो लड़कियों तो उसका भी मैं एक बार सोच रहा था कि देन आई रियलाइज कि यार ये इसलिए है क्योंकि ये इतने लवेबल कैरेक्टर्स थे. ये अपनी गर्लफ्रेंड के लिए कुछ भी हद तक करने के लिए राजी थे. तो दैट्स व्हाट इट वाज. सो मैं कुछ रियल लाइफ में हेट भी नहीं करता और मैं बहुत प्यार करता हूँ. अरे सर मैं वो फिर पूछ रहे मैं आग मार रहा हूँ. अच्छा वीडियो हाँ ठीक है. Which kind of simple, sweet, जो focused हो अपने काम में.
अभी मैं क्या बोलूँ इसका, जब आप बता दो कोई ऑप्शन आपके दिमाग में, ज़रूरी नहीं है इंडस्ट्री में से भी हो सकती है, इंडस्ट्री के बाहर भी हो सकती है, दोनों में। नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है कि ज़रूरी हो कि मेरे साथ मूवीज़ की हो कि नहीं की हो, तो वो भी ज़रूरी नहीं है। लेकिन हाँ मतलब मैं कभी भी रिलेशनशिप में अगर रहूँगा तो आई वुड लव टू बी इन अ रिलेशनशिप वेयर बोथ ऑफ अस विल रिस्पेक्ट ईच अदर इन टर्म्स ऑफ पर्सनल लाइफ ऑल्सो इन टर्म्स ऑफ प्रोफेशन ऑल्सो। तो यस सर आप बोलिए। So I think it's blown out of proportion. With me, I've been, मेरे को बहुत warmth मिली industry में, मेरे को शुरू से ही मतलब हर किसी ने बहुत अच्छे से, I think पंचनामा वन की एक success भी थी जो काफ़ी translate हुई लोगों की, लोगों के दिमाग में भी, मेरे को इतने calls आए industry से हर चीज़ को लेकर। Struggle obviously, शुरुआत में struggle बहुत था, ढाई साल तीन साल में काफ़ी इंडस्ट्री में आने के लिए स्ट्रगल था, जो होता है। आई यूज़ टू एक्चुअली ट्रैवल फ्रॉम न्यू बॉम्बे में रहता था हॉस्टल में, वहाँ से यहाँ आता था लोकल ट्रेन से और ढाई घंटा ट्रैवल करके फिर ऑडिशन देता था फिर वापस जाता था, तो वो रिजेक्शन रोज़ होता था, फिर घर जाता था, फिर रिजेक्ट होता था। इनफैक्ट मैं कॉलेज में था तो मैं यहाँ पे आया ही इस बहाने से था बॉम्बे, मम्मी पापा को बोल के कि इंजीनियरिंग करने के बहाने से बॉम्बे आया, एंड उनके लिए मैं पढ़ाई कर रहा था बट मैं कॉलेज बिल्कुल नहीं जाता था। इनफैक्ट कॉलेज में मेरा वाइवा का एग्ज़ाम में सबसे पहली चीज़ जो मेरे टीचर ने मुझसे पूछी थी, उन्होंने पूछा था मेरा नाम बता दो तो वो तुम्हारा एग्ज़ाम है, क्लियर हो जाओगे। तो मैं इतना फेमस हो गया था ना आने के लिए कॉलेज में, बिकॉज आई वॉज ऑलवेज इन टू कि मेरे को एक्टर बनना है, एंड वो सारी चीज़ें बहुत थी स्ट्रगलिंग डेज पे अपने आप। ऑब्वियसली जब नहीं जानते हो आप लोगों को तो एंट्री के लिए डिफ़िकल्ट होता है, बट देन इट्स ऑल अबाउट टैलेंट, इट्स ऑल अबाउट हार्डवर्क। जो मतलब आप देख लीजिए कि जो टैलेंटेड हैं वो ही ऊपर हैं, अदरवाइज नहीं है। सो या यस एक्चुअली रियल लाइफ टीटू होना चाहिए वैसे। मैं फीमेल अटेंशन कैसे हैंडल करता हूँ, मैं ब्लश करता हूँ। मैं अंदर ही अंदर ही बहुत खुश हो रहा होता हूँ कि हाँ इतना फीमेल अटेंशन मिल रहा है, बहुत खुश हो रहा होता हूँ, लेकिन छुपाता हूँ कि नहीं मैं खुशी नहीं दिखे सामने। सो दैट हैपन्स विद मी, बट आई एम ऑलवेज हैप्पी, आई एम रियली हैप्पी। आई वॉन्ट कि फीमेल अटेंशन मेल अटेंशन दोनों मिले बराबरी का। यस आई एम अ छुपा रुस्तम, एक्टर हूँ। दिल चोरी में कर लेता हूँ, दिल चोरी सब लोग आएंगे तो मेरे साथ, लेकिन आएंगे इस फिर लेडीज एंड जेंटलमैन। हाँ विमेंस डे पे फ्रंट
Hi guys, this is Kartik, Aaryan. Catch me on the latest issue of Health and Nutrition only on Jio Max. Okay, solo. Thank you.